दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में इंटरनल साउंड कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। मतलब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग में गेम साउंड कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर यूट्यूब की वीडियो की साउंड कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। मतलब कुल मिला के हम इस वीडियो में यही डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं आपके लिए यहाँ पे दो एप्लीकेशन लेके आया हूँ। फर्स्ट है यहाँ पे AZ स्क्रीन रिकॉर्डर और सेकंड है यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर। इन दोनों एप्लीकेशन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना चाहते हो, आप चाहते हो कि मैं किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल ना कर भी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग में इंटरनल साउंड रिकॉर्ड कर सकूँ, तो मैंने कुछ समय पहले इस टॉपिक पर वीडियो बनाई थी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे दो एप्लीकेशन का रिव्यू मैं इसलिए कर रहा हूँ, हो सकता है आपके मोबाइल में इन दोनों एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन वर्क ना करे तो दूसरा एप्लीकेशन आपके मोबाइल में वर्क कर जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे दो एप्लीकेशन लेके आया हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं, जिसका नाम है यहाँ पे AZ स्क्रीन रिकॉर्डर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इन एप्लीकेशन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इस परमिशन को ऑन कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे बैक आएंगे। इसके बाद आपके सामने इस एप्लीकेशन के फीचर यहाँ पे डिस्क्राइब किए जाएंगे। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑडियो सोर्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर हमें तो इंटरनल साउंड रिकॉर्ड करनी है, तो हम यहाँ पे इंटरनल ऑडियो पर क्लिक करेंगे। इसे हम सिस्टम साउंड के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे ओके पर क्लिक करेंगे। लो जी, आपका यहाँ पे काम खत्म हो चुका है। इसके बाद आप इस एप्लीकेशन की सहायता से अपने मोबाइल की इंटरनल साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं, बोले तो सिस्टम साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन सेटअप करने के बाद अभी आपकी स्क्रीन पर ऐसा बबल आ जाएगा। आप चाहे तो AZ स्क्रीन रिकॉर्डर में रिकॉर्डिंग करने के लिए आप इस बबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप इस वीडियो के आइकन पर क्लिक करके अपने AZ स्क्रीन रिकॉर्डर में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे नोटिफिकेशन को स्लाइड करेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अब सेकंड एप्लीकेशन की तरफ, जिसका नाम है यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर। तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया, इन दोनों एप्लीकेशन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप परमिशन को अलाउ करेंगे। इसके बाद आपको सेम यहाँ पे भी सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे ऑडियो सोर्स, आपको सेम यही ऑप्शन यहाँ पे भी मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद सेम आपको यहाँ पे भी वही ऑप्शन मिलेगा, इंटरनल साउंड। वहाँ पे था इंटरनल ऑडियो, यहाँ पे है इंटरनल साउंड, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जब आप इस एप्लीकेशन से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपकी इंटरनल साउंड रिकॉर्ड होगी, मतलब सिस्टम साउंड रिकॉर्ड होगी। तो स्क्रीन रिकॉर्डर में परमिशन देने के बाद अभी आप यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर में रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के लिए आपको इस आइकन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप इस परमिशन को यहाँ पे अलाउ करेंगे। यहाँ पर बैक आने के बाद अभी आपको यहाँ पे इन दो परमिशन को यहाँ पे अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल में यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। आप यहाँ पे नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, यहाँ पे पॉज का, स्टॉप का, ड्रॉ का और कैमरे का आइकन यहाँ पे आ चुके हैं। तो इस प्रकार आप यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर एप्लीकेशन से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो इस तरह से आप इन दोनों एप्लीकेशन में से किसी भी एप्लीकेशन के इस्तेमाल अपने मोबाइल में इंटरनल साउंड मतलब सिस्टम साउंड रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।